dt by dx will be what? 1 minus e upon 1 plus t. Okay? So this will be what? 1 plus t minus 1 plus t upon 1 plus t. Okay? So now you have dt. Okay. So now you have dt upon dx is equal to 2t upon 1 plus t. Isn't it? Okay. Now integrating both the sides, you have what? Integration of 1 plus t upon 2t dt is equal to dx. Okay? थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है. Now you can split it as 1 upon 2t dt plus integration of 1 upon 2 dt is equal to x plus c ले लो. ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका 1 upon 2 log t plus 1 upon 2 t is equal to x plus c. अब t की वैल्यू में वापस से पुट करनी पड़ेगी, है ना, तभी आप लगाओगे आपका पर्टिकुलर सॉल्यूशन. वी हैव टू फाइंड बाय पुटिंग x is equal to 0 एंड y is equal to 1. ठीक है, किसी ने निकाला है कॉन्स्टेंट की वैल्यू पुट करके? सो इट इज 1 अपॉन 2 log ऑफ x माइनस y प्लस 1 अपॉन 2 x माइनस y. ओके, नाउ व्हाट? व्हेन x इज इक्वल टू 0 y इज इक्वल टू माइनस 1. अब जल्दी से बताओ वैल्यू ऑफ सी. हरी अब वाई इज इक्वल टू माइनस 1. ओके, यस, नाउ टेल मी द वैल्यू ऑफ सी कितना आ रहा है. हरी अब 1/2. ओके, वेरी गुड दिवांशी, प्रज्ञा, एनीबडी एल्स? हरी अब प्लीज कंफर्म द आंसर. Okay, good. Chiresh, Rajvi is also saying the same answer. Okay, Anjali, Varsha, Shabash. So, okay, I can see so many answers from Idesh, Ishita. So, everybody is saying that C is equal to 1/2 is the confirmed answer. Okay, so now you can write the particular solution by writing the value of C here. Okay. So I don't think any doubt is there in this question. Okay, all clear? ठीक है, let us move forward. फटाफट आगे चलते हैं. Let us see the next question. So इस question में आपको एक ही बात ध्यान रखनी थी, यहाँ पर x minus y is equal to t के substitution की. Okay? Yes. So come to question number 12. Yes. So question number 12 is solve the differential equation e power minus 2 root x divided by root x minus y upon root x dx upon dy is equal to 1 when x is not equal to 0. Okay, so now we have to solve this differential equation. तो अब वापस से अपने माइंड में सारे मेथड्स एक एक करके यू विल
रिमेंबर कि कौन सा मेथड सॉल्व होगा. फर्स्ट यू विल ट्राई टू सी वेदर यू कैन सॉल्व इट बाय सेपरेटिंग द वेरिएबल्स और बाय यूजिंग होमोजेनियस. वो तो हो ही नहीं पाएगा उसमें होमोजेनियस तो. ओके सो फर्स्ट आंसर आई कैन सी दैट Devanshi इज सेइंग that it can be converted into linear differential equation. Anybody else? Which method we are going to use now? Okay. Pragya, Chiresh, Shabash. So we are going to use now linear differential equation. You can convert it into the form of linear differential equation. That is dy upon dx plus py is equal to q. अब इस फॉर्म में लाओ. हरी अब स्टार्ट सॉल्विंग. सो हियर द इंटीग्रेटिंग फैक्टर विल बी solution of this equation will be y e power integral of p dx is equal to integral of q e power p dx and whole dx. So let us first find the integrating factor. So integrating factor is equal to e power p dx. So that is equal to e power p here is minus 1 upon root x dx. ओके okay? अरे हम तो फॉर्म में लाए नहीं थे ना. लेट अस फर्स्ट कन्वर्ट है ना. अभी हमने इसे कन्वर्ट नहीं किया था. सो दिस कैन बी रिटन एज अच्छा इसको उधर ले जाते हैं तो dy अपॉन dx हो गया है ना. सो dy अपॉन dx प्लस में आ जाएगा plus y upon root x is equal to e की power minus 2 root x upon root x. okay सही है. अब निकालते हैं e की power p dx means e की power integral of 1 upon root x dx means e की power integral of x की पावर माइनस 1 बाय 2 मीन्स x की पावर माइनस 1 बाय 2 प्लस 1 अपॉन माइनस 1 बाय 2 प्लस 1. सो दैट इज इक्वल टू e पावर क्या हो गया x की पावर 1 बाय 2 डिवाइडेड बाय 1 बाय 2 मीन्स 2 रूट x. 2 रूट x शार्प. ओके तो हमारा e की पावर 2 रूट x आ गया इंटीग्रेटिंग फैक्टर. ठीक है अब इसमें पुट कर लेते हैं इंटीग्रेटिंग फैक्टर की वैल्यूज. सो y इनटू e पावर 2 रूट x इज इक्वल टू इंटीग्रल ऑफ q हियर इज e की पावर माइनस 2 रूट x डिवाइडेड बाय रूट x इनटू e पावर 2 रूट x dx. ओके सो नाउ यू आर लेफ्ट विद ओनली this root x. So now you have y into e power 2 root x is equal to integral of 1 upon root x. है ना? और 1 upon root x का भी हमने निकाला ही था 2 root x. So y into e power 2 root x is equal to 2 root x plus c. ठीक है अब इसमें तो आपको निकालना नहीं है फिर पर्टिकुलर सॉल्यूशन जनरल निकालना था. हाँ क्या जनरल सॉल्यूशन ही निकालना है. तो आ गया सबका आंसर. इज इट क्लियर? यस मैम. ओके चलो फटाफट नोट कर लो. नाउ कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 13 इज yes. So question number 13 is find
for particular solution of the differential equation dy upon dx plus y cot x is equal to 4x cosecants. 4x cosecants. Given that when x is equal to pi by 2, y is equal to 0. Okay? So now you have to find the particular solution of this differential equation. So by just by seeing, you can see that it is a linear differential equation. Okay, so you can directly write it is a linear differential equation. Okay, now let us find its integrating factor. So integrating factor will be t power t dx means cot x dx. Okay, और इसका इंटीग्रल आपका क्या है? e की पावर cot x dx means log sin x. Very good. So log sin x, मतलब ऐसे sin x ही बचेगा आपका. So e की पावर log sin x means you are left with only sin x. Okay. So our integrating factor is sin x. Okay. Now let us find its solution. So hence solution of linear differential equation is given by y into sin x is equal to integral of q here is 4x cosec x into sin x dx. Okay? So this implies y into sin x is equal to integral of 4x dx. Okay? So that is equal to y sin x is equal to 4x square upon 2 plus c. ठीक है? सब सही है इसमें? Yes, madam. Okay, good. Now let us find the value of c. So when x is equal to pi by 2, y is equal to 0. So you have y 0 डाला आपने. तो वैसे भी आपका minus pi square upon 2. हाँ, minus pi square upon 2 हो गया. Okay, good. Now put the value of c to get the सॉल्यूशन. ओके, आंसर्स आप लोग चेक कर रहे हैं ना, है ना? यस मैम. सही आ रहे हैं सारे आंसर? यस मैम. ओके, सो ये तो मेरे ख्याल से बहुत इजी क्वेश्चन था, सबका आ ही गया होगा आंसर, है ना? सो लेट अस कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14. Yes. So question number 14 is find a particular solution of the differential equation x plus 1 divided by dx is equal to 2 e power minus y minus 1 and when x is equal to 0, y is equal to 0. Means हमें निकालना है particular solution. Okay, so by this by observing, you can see that this can be solved by using separation of variables. Okay, very good. By using separation of variables, you can easily
solve this. Okay, so separate the variables. Hurry up. Kya kya aa gaya? तो ये हो जाएगा आपका डी एक्स अपॉन एक्स प्लस वन, ठीक है, इज इक्वल टू डी वाई आपका इधर ही रहेगा. सो डी वाई अपॉन ये कुछ क्वेश्चन मैंने गलत लिखा है क्या? मेरी बुक में एकदम क्लियर नहीं है. सो इज इट टू माइनस ई पावर वाई और व्हाट? मैम करेक्ट करेक्ट है क्वेश्चन. अच्छा, मैं डबल डबल लिख रखा है तो मुझे लगा शायद आप लोगों की बुक में कुछ अलग होगा. ओके, सो इट इज सेम इन ऑल द बुक्स, है ठीक है. तो हम लोग इसे थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं डिग्रेशन के लिए. इसको हम ऐसे लिख सकते हैं टू अपॉन ई पावर वाई माइनस वन, है ना. इंटीग्रल तो इसका बहुत इजी है वैसे भी. सो इट इज इक्वल टू ई की पावर वाई डी वाई अपॉन टू माइनस ई की पावर वाई, है ना. अब तो इजी हो गया आप लोगों के लिए करना है. नाउ इंटीग्रेट बोथ द साइड्स. चलो फटाफट से इंटीग्रेट करो. क्या आया हमारे पास में? चलिए आज मैं अपना बोर्ड नहीं देख पा रही हूँ, इसमें तो पता ही नहीं पड़ रहा आप लोगों को दिख रहा है या नहीं. प्लीज अगर आप लोगों को नहीं दिख रहा हो तो मुझे बता देना, है ना. इसकी कली फॉर्मेटिंग हुई तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा इसमें. ओके प्लीज लेट मी नो अगर मैं आउट ऑफ रेंज जा रही हूं इधर उधर. ओके सो नाउ दिस विल बी लॉग एक्स प्लस वन इज इक्वल टू कितना आएगा आप अगर इसको टी पुट कर देंगे तो आपके पास में क्या जाएगा? माइनस लॉग पूरे को डी पुट कर दें ऊपर वाला आपको मिल ही जाएगा, है ना. सो इट विल बी माइनस लॉग टू माइनस ई की पावर वाई, इजंट इट. और फिर ये भी लॉग सी भी ओके. सो नाउ यू हैव व्हाट इधर आ गया ये आपका तो प्लस भी रहेगा एक्स प्लस वन इंटू टू माइनस. ओके नाउ फाइंड द वैल्यू ऑफ सी. लॉग हटा दो और सी की वैल्यू बताओ मुझे. जीरो. जीरो है सी की वैल्यू. व्हेन एक्स इज जीरो. जीरो तो कहाँ है तो टू ऐसे लेते हैं ना. और एक्स और वाई दोनों ही जीरो है ना अपने, ठीक है. तो ये क्या हो जाएगा आपका जीरो प्लस वन इंटू टू माइनस ए की पावर जीरो, ना. ये हो जाएगा वन इंटू टू माइनस वन वन. सी इज इक्वल टू वन आएगा ना. और किसी का आ रहा है लॉग तो हटा दिया ना बेटा तुमने, तभी तो दोनों तरफ लॉग है ना. यस मैम. हाँ कांस्टेंट हो सकता है आपने उसके फॉर्म में ना लिया होगा, है ना. ठीक है सो चेक द आंसर. आंसर चेक कर लो एक बार क्या आ रहा है यहां से. आंसर चेक कर लो हरी अब. आंसर आपका क्या आ रहा है? एक्स प्लस वन टू माइनस ई पावर वाई इज इक्वल टू वन. ओके चिरेश इज इट करेक्ट बेटा? मैम आंसर इज वाई इक्वल्स टू लॉग टू एक्स प्लस वन अपॉन एक्स प्लस वन. वाई इज इक्वल टू
इसको कन्वर्ट कर दिया यहां से लॉग लेके पूरा ही, उन्होंने ऊपर से हटाया नहीं होगा ना लॉग को बेटा, है ना? कोई प्रॉब्लम नहीं है, आंसर अपना भी एकदम करेक्ट है, ठीक है? उन्होंने कन्वर्ट कर दिया, ई पावर वाई नहीं होगा उसमें कहीं पे भी, है ना? ओके, नाउ कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. अच्छा, ये वर्ड प्रॉब्लम है आपकी. अच्छा क्वेश्चन है. द पॉपुलेशन ऑफ ए विलेज इंक्रीजेस कंटिन्यूअसली एट द रेट ऑफ, एट द रेट प्रोपोर्शनल टू द नंबर ऑफ इट्स इनहैबिटेंट्स प्रेजेंट एट एनी टाइम. सो पॉपुलेशन ऑफ ए विलेज इंक्रीजेस कंटिन्यूअसली एट द रेट, so rate of change of population is proportional to the ma'am. yes beta. ma'am previous question ka answer kaisa aayega? beta tum logo ka answer mujhe batana padega. actually main yahi bol rahi thi na ki mera book ke andar ye answer nahi hai, wahi problem ho rahi hai, hai na? ek bar mujhe answer batao beta. ma'am answer is y equals to log 2x plus 1 upon x plus 1. y is equal to log 2x plus 1 upon x plus 1. ऐसे? Yes ma'am. बस ऐसे ही है ना? Okay. देखो अब अपन लोग क्या करते हैं, इसको ऊपर से जहां पे अपना आंसर आया है इसमें log रहने देते हैं, है ना? तो अपना log x plus 1 का डिनोमिनेटर में आ ही रहा है ना, और इधर से इन्होंने वैल्यू पुट करी है. हम लोग वैल्यू निकालते हैं अपनी यहीं पे, कहाँ लिखनी वैल्यूज, इधर से निकालते हैं. देखो अपना ये क्या आ रहा है, 2 माइनस e पावर y इज इक्वल टू, सिंगल निकाल लिया हमने, 1 अपॉन x प्लस 1. अच्छा y भी आ रहा है ना इनका. ओके ओके, तो पूरा तो चेंज नहीं करा उसका मतलब इन्होंने, तो इसका मतलब कि इधर से ले लिया हमने e की पावर y इज इक्वल टू, इधर ले जाओ इसको, 2 माइनस 1 अपॉन x प्लस 1, ठीक है? ट्राई करते हैं ना उनका आंसर लाने के लिए. तो बोर्ड के बाहर, अच्छा अच्छा, हाँ रेन से बाहर निकल, इस तरफ करती, रुको ये तो आप हटा देते, इसकी जरूरत नहीं है वैसे कहीं पर भी, इसकी जरूरत नहीं है. देखो अपना आंसर आ रहा था ऐसे, है ना, एक्स प्लस वन इंटू टू माइनस ए की पावर वाई इज इक्वल टू 1, ये आ रहा था हमारा. अब हम क्या करते हैं, अगर इसकी इसके टर्म्स में लिखते हैं, मींस 2 माइनस ए की पावर वाई इज इक्वल टू 1 अपॉन x प्लस 1, ठीक है? तो हमारा हो जाएगा ए की पावर वाई, इधर ले आते हैं तो 2 माइनस 1 अपॉन x प्लस 1 हो जाता है. अभी ट्राई करते हैं फिर देखते हैं इनका आंसर आता है कितना. ये हो जाएगा 2x plus 2 minus 1 upon x plus 1, है ना? तो ये e की पावर y हमारा इतना आ गया, तो ये हो जाएगा आपका 2x plus 1 upon x plus 1. तो इतना तो अपना आ गया, तो हम तो बस उसी से निकल गया बेटा. इसका log ले लेते हैं ना, जब दोनों साइड का, तो y कितना हो जाएगा आपका log ऑफ 2x plus 1 upon x plus 1. बस, है ना? दिख रहा है आप लोगों को? एक दिख रहा है आपको, ठीक है? आ गया ना आंसर बुक वाला आपका? वो कुछ नहीं, उन्होंने बेटा e पावर y को log के फॉर्म में चेंज कर दिया था इसलिए, और तो हमारा आंसर में भी कोई प्रॉब्लम थी नहीं. क्वेश्चन तो वैसे भी बहुत सिंपल और इजी सा ही क्वेश्चन था, है ना?
तो इसमें हमारे कहीं गलती होने का चांस नहीं था. इज इट क्लियर और नॉट? यस मैडम. ओके, एक बार पहले अटेंडेंस ले लेती हूँ तुम्हारे. फिर ये थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है तो इसे लास्ट तक ही होएगा मेरे को लग रहा है. देखो आप लोग बीच में क्लास सेव नहीं करना कोई भी, है ना, बिकॉज मैं कभी भी अटेंडेंस ले लूंगी क्लास के बीच में, है ना. इट इज नॉट दैट कि मैं स्टार्टिंग में या एंडिंग में ही लूंगी. एक मिनट. यस, सो आंचल इज नॉट प्रेजेंट. आकृति, अमन प्रेजेंट मैम. अंजलि, अंजलि पढ़ रही है या नहीं? जायब है. कौन पढ़ रहा है अंजलि की जगह? छोटा ब्रदर, बड़ा ब्रदर? यही मुझे देखना होता है बीच में. आस्था, आस्था इज नॉट देयर. अनुष्का प्रेजेंट मैम. ओके गुड. आस्था इज नॉट देयर. आस्था चेक, वेर इज चेक? चिरेश प्रेजेंट मैम. देवाशीष, देवांशी प्रेजेंट मैम. देवांशी की आवाज तो आती रहती है. आप लोग सब भी बेटा बीच बीच में रिप्लाई करते रहा करो, तभी पता लगता है कि आप लोग प्रेजेंट हो. यस दिव्या प्रेजेंट मैम. दिव्यांश प्रेजेंट मैम. दिव्यांशी नॉट प्रेजेंट. एकांश प्रेजेंट मैम. हार्दिक चौहान हार्दिक सिंघाड़ा हर्षा प्रेजेंट मैम. हितेंद्र प्रेजेंट मैम. कार्तिके प्रेजेंट मैम. कार्तिके यू वर एब्सेंट यस्टरडे, बी रेगुलर. केतन ओके प्रेजेंट मैम. खुशी कोमल ओके. लक्षिता प्रेजेंट मैम. तो आजकल लक्षिता वीडियो ऑन नहीं करती अपना सबके साथ मैम, कोई भी नहीं करता. हाँ मैं समझ गई बेटा, वही तो मैं बोल रही हूँ, सबके साथ रहकर ऐसे ही होगी. कम से कम तुम लोगों के फेसेस दिखते थे तो अच्छा लगता था. मनीषा प्रेजेंट मैम. मनीष मोनीश नवनीत निशा प्रज्ञा प्रेजेंट मैम. प्रणय प्रतिभा सब गायब है इधर से. मल्लिका ओके. राहुल सालवी राहुल सिंह ऋतु सोमिल सूर्यांश
उजेश प्रेजेंट मैम उत्कर्ष श्रीवास्तव वर्षा प्रेजेंट मैम यश उत्कर्ष गोयल प्रेजेंट मैम ओके देन सेक्शन सी ग्रेसी हेमा प्रेजेंट मैम हितेश प्रेजेंट मैम राजवी प्रेजेंट मैम इशिता प्रेजेंट मैम ओके गुड तो कुछ बच्चे हो जिन्होंने नहीं लगाई है अटेंडेंस मैं उनकी प्रेजेंट नहीं लगाऊंगी है ना कैमरा ऑन करके चले जाते हो ओके सो लेट अस कंटिन्यू विद अवर क्वेश्चन नंबर 15 है ना सो क्वेश्चन नंबर 15 इज The population of a village increases continuously at the rate proportional to the number of its inhabitants present at any time. अगर हम population को P से denote करते हैं, so it is given that it is increasing continuously at the rate proportional to the number of inhabitants. So number of inhabitants को हम लोग क्या करते हैं? क्या मान लेते हैं इसका रेट जो है अगर पी से हम मान रहे तो डीपी अपॉन डी बाय पी अगर हम प्रोपोर्शनल मान रहे थे तो डीपी अपॉन डी बाय विल बी प्रोपोर्शनल टू पी मीन्स हम लोग इसे केपी ले लेते हैं हम तो ये है हमारी इक्वेशन छोटी सी अब हमें इसमें कुछ कंडीशंस यूज करनी है इफ द पॉपुलेशन ऑफ विलेज वाज 20,000 इन 1999 तो 1999 में कितना था पॉपुलेशन कितनी थी ना एंड 25,000 इन द ईयर 2004 मींस आफ्टर 5 इयर्स तो जब आपका डी फाइव था तो पॉपुलेशन हो गई आपकी 25,000 है और व्हाट विल बी द पॉपुलेशन ऑफ विलेज इन 2009 का मतलब है आफ्टर 10 इयर्स ये आपकी पॉपुलेशन कितनी थी है ना ओके इज इट क्लियर तो हम इस क्वेश्चन को करना चालू करेंगे यहां से इनिशियली जो उसकी पॉपुलेशन थी मींस 1999 में उसके बाद में आया उसका 2004 में है ना और उसके बाद में आया आपका 2009 में है ना ये हमें गिवन है अब इनको यूज करके हमें कॉन्स्टेंट्स निकाल के वापस से सब्स्टिट्यूट करने हैं ओके सो लेट अस फर्स्ट इंटीग्रेट बाय सेपरेटिंग द वेरिएबल्स सो इट विल बी इंटीग्रल ऑफ डीपी अपॉन पी इज इक्वल टू के या तो इसे टाइम ही ले लेते हैं ना डीपी हमें टाइम लीड क्या टाइम के रिस्पेक्ट में है के डीपी है ना अब इंटीग्रेट करेंगे तो हमारा क्या जाएगा लॉग पी इज इक्वल टू के टी प्लस अब आप लोग मुझे बताओगे कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू मतलब हमें निकालना है जो गिवन कंडीशन है उनसे सी निकालना है हमें और एक निकालना है के दोनों चीजें आपको निकालनी है ठीक है तो जब टी जीरो था हमारा तो हमारा पी कितना था 20,000 ओके सो इट मींस सी इज इक्वल टू लॉग 20,000 एक तो वैल्यू हमारे पास में आ गई
ठीक है, अब हम के की वैल्यू निकालते हैं, है ना। तो नेक्स्ट आपको क्या दिया है, व्हेन टी इज इक्वल टू 5 है, व्हेन टी इज इक्वल टू 5 है, पी है हमारी 25,000, ठीक है। तो आप पुट कर दो वापस से, तो लॉग 25,000 इज इक्वल टू के इंटू टी, मीन्स के हमें निकालना है, तो ये 5k प्लस सी की वैल्यू कितनी निकाली हमने, लॉग 20,000, ओके, इट विल बी लॉग 20,000, ओके। सो 5k इज इक्वल टू लॉग 25,000 माइनस लॉग 20,000, है ना। तो क्या हो जाएगा आपका, लॉग 25,000 डिवाइडेड बाय 20,000, ओके। सो इट विल बी लॉग 5/4, सो 5k इज इक्वल टू लॉग 5/4 और k इज इक्वल टू 1/5 लॉग 5/4, है ना। प्लीज चेक वेदर दिस करेक्ट, करेक्ट है, ठीक है। तो अब हमारे पास में ये दोनों वैल्यूज आ गई हैं, अब आपको क्या निकालना है, डायरेक्टली लास्ट वाला जो हमें निकालना है, लास्ट हमें क्या निकालना है, तो हमारे पास में है लॉग टी इज इक्वल टू के टी प्लस सी, ठीक है। तो हमें पी निकालना है व्हेन टेन इज टी इज इक्वल टू 10, ऑल अदर वैल्यूज भी है, सो लॉग टी इज इक्वल टू के कितना है 1/5 लॉग 5/4, है ना, और टी कितना है हमारा 10 है, ठीक है, इंटू 10 था, और प्लस सी हमारा कितना है, सी ओके लॉग 20,000, ओके, प्लस अभी आपका वैल्यू, ओके, सो लॉग टी कितना आ गया आपका, लॉग टी इज इक्वल टू 2 लॉग 5/4 प्लस लॉग 20,000, है ना, ओके। तो लॉग टी कितना आ जाएगा आपका, इसको स्क्वायर कर देंगे तो 25/16, तो जाएगा आपका लॉग, दिख रहा है नीचे, नहीं यस बेटा मैडम नीचे का नहीं दिख रहा है, मैम आप साइड का नहीं दिख रहा, हाँ बेटा चलो लास्ट स्टेप है, तो मैं इधर इधर ही लिखना पड़ेगा लगता है, इधर ही आ जाते हैं वापस, है ना। सो दीवार यस This will be what? Okay. So here it was log t is equal to log 25/16 plus log 20,000. यहाँ तक आ गया ना सबका, बस आपका हो जाएगा log t is equal to log 25/16 into 20,000, अभी आप निकाल लो तो चलो, तो t डायरेक्टली आ जाएगा, कितना आ रहा है 31250, और किसी का आ रहा है 31,250, ओके वेरी गुड, चेक कर लिया, यस मैम, ओके, तो आगे आंसर आप लोगों का, ओके, इज इट क्लियर, यस मैम, ठीक है। अब हम लोग कुछ नेक्स्ट से आपके बहुत इजी से क्वेश्चन है ना डिस्कस कर लेते हैं ऐसे, क्योंकि आप लोगों की भी क्लास होगी फिर नेक्स्ट। सो 16th क्वेश्चन इज जनरल सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन y dx - x0 / y = 0,
ये तो आप लोग निकाल ही लेंगे, है ना, सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स ही होगा इसमें सब। और नेक्स्ट भी आपका दिख रहा है जनरल सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ दिस टाइप, दिस इज लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन दैट यू ऑल कैन सी। और लास्ट क्वेश्चन भी आपका इजी है एकदम, कर ही लेंगे आप लोग, है ना। सो आई थिंक दिस एक्सरसाइज इज कंप्लीट, कोई क्वेश्चन नहीं है। ओके, सो एट लास्ट यू हैव कंप्लीटेड दिस एक्सरसाइज। So today you all complete this miscellaneous exercise, then I will ask you to submit in the Google Classroom. है ना, एक दो दिन में आपको देती हूँ, इसे complete कर लो, okay? Then tomorrow come prepare with the vectors. जो आपका थोड़ा सा पढ़ा हुआ है vector, so vector algebra we will be starting tomorrow. Okay? Thank you. Bye bye. Thank you, madam. Tata. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Bye. Okay, beta. Thank you, ma'am. Bye. Bye, beta. मैम रिकॉर्डिंग बंद कर दो। अच्छा, आप लोग मुझे याद दिला देते हो, मैं भूल जाती हूँ।